जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और ख़ास तौर पर दिल की बीमारियों से महफूज फरमाए। तो नाज़रीन हमारी जो दिल के एहसासात के ऊपर वीडियो चल रही हैं, मुख्तलिफ़ एहसासात को हमने देखा और उनके अंदर होम्योपैथी आपकी क्या हेल्प करती है, वो रेमेडी भी मैंने आपको गोशगुजार की। आज हम नेक्स्ट 2 एहसासात के बारे में देखते हैं कि ये जब दिल के अंदर महसूस होते हैं तो होम्योपैथी में इनके बारे में कौन-सी अद्वियात मौजूद हैं। पहला जो एक एहसास अक्सर मरीज़ों को महसूस होता है वो बरिंग या बज़िंग सेंसेशन है, जिसको कार्डियक थ्रिलिंग भी बोलते हैं, मर्मरिंग ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। इसकी नाज़रीन वजह ये होती है कि अचानक जब दिल का जो फ़्लो है ब्लड का दिल के अंदर वो तेज़ हो जाता है, वो मुतवातर नहीं रहता बल्कि शदीद हो जाता है और जो है फिर उस वक़्त जो है वूशिंग साउंड या जो है मरमरिंग साउंड या रंबलिंग साउंड जो है उस स्टेथो से डॉक्टर को फ़ील होती है। इसके पीछे वजह ये होती है कि दिल के वाल्व या तो तंग हो जाते हैं या लीक हो जाते हैं या उनकी जो है वो फंक्शनिंग किसी हवाले से ख़राब हो जाती है, रास्ता तंग हो जाता है खून के गुज़रने का, उसके अंदर से खून तेज़ी से गुज़रने की कोशिश करता है, तो नतीजे के तौर पर ये बज़िंग साउंड पैदा होती है। मिसाल इसकी यही समझें कि जैसे एक बारीक पाइप के में से पानी जब फ़्लो तेज़ी से गुज़रता है पानी का, तो फिर एक जो है थ्रिलिंग सी और एक वाइब्रेशन पैदा होती है। वो वाइब्रेशन जो है जब चेस्ट के अंदर फ़ील होती है तो उसको जो है वो रिसेप्टर्स फ़ील करके दिमाग तक ले जाते हैं और डॉक्टर इसको स्टेथो से महसूस करता है या कभी मरीज़ इसको हाथ से भी महसूस कर लेता है। तो ऐसी सूरत अगर आपके पास आ रही है, ऐसी कंडीशन है, ऐसे एहसासात दिल में आ रहे हैं, तो होम्योपैथी में इस जो है एहसासात को डील करने के लिए 2 रेमेडी जो है वो हमारे सामने आती हैं। एक है स्पाइजीलिया। अगर आप ये एहसासात दिल के ऊपर हाथ रखने से महसूस कर रहे हैं तो स्पाइजीलिया बहुत टॉप क्लास रेमेडी है। 30 ताकत के अंदर 2-2 बूंद आप आधे-आधे घंटे के बाद शुरू में लेकर फिर वक़्फ़ा बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर यही थ्रिलिंग या मरमरिंग या कार्डियक जो सेंसेशन है, अगर आपको धूप में काम करने से या धूप में निकलने से ये या गर्म माहौल में या चूल्हे के पास काम करने के बाद पैदा होता है, तो फिर आप क्लोनाइनम लेंगे, वो भी आप 30 पोटेंसी में लेंगे तो इंशाल्लाह ये जो है कंडीशन अ, दूर हो जाएगी। उसके बाद जो है आप एक्यूट में आप ये ले सकते हैं, उसके बाद डॉक्टर के पास मशवरा और जो है प्रॉपर चेकअप के बाद आप अपनी रेमेडी को मुतवातर लें। ये मसला उस वक़्त भी आ जाता है जब जो है हार्ट के अंदर अचानक किसी वजह से ब्लड फ्लो तेज़ हो जाए, यानी डिज़ीज़ नहीं भी है लेकिन खौफ है या कोई दूसरी कोई वजह बन गई है, जैसे हाइपर डायनामिक सर्कुलेशन अगर शुरू हो गया, ख़ास तौर पर एनीमिया में हो जाता है या हाइपर थायराइडिज़म में हो जाता है या फ़ीवर भी अगर हो तो तब भी ये सिचुएशन डेवलप होती है। तो उस सूरत में भी आप जो है ये रेमेडी को आर्जी तौर पर ले सकते हैं। दूसरा एहसास दिल के अंदर ये कभी-कभी महसूस होता है कि जैसे दिल थक सा गया है, दिल टायर्ड है, दिल के अंदर फटीगनेस आ गई है, मायोकार्डियल इसको फटीग का नाम भी दिया जाता है, थोड़ा-सा ज़ोर लगाने के बाद जिस्म हिम्मत हार जाता है। तो ये उस वक़्त नाज़रीन होता है जब दिल को काम करने वाली चीज़ें या सप्लाई प्रॉपर ना मिल रही हो, उसमें जो है वो 3-4 चीज़ें शामिल हैं। मतलब ऑक्सीजन अगर हार्ट को प्रॉपर नहीं मिल रही, रास्ता तंग है, हार्ट इस्कीमिया हो गया है, तो तब भी जो है दिल थका-थका सा या फटीग या मायोकार्डियल जो है इस तरह का सेंसेशन देती है। दूसरा ये है कि दिल को काम करने के लिए, पंपिंग करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है जो कि एटीपी की फॉर्म में
मिलती है। अगर एटीपी आपका प्रॉपर नहीं बन रहा या एटीपी आपका प्रॉपर ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहा, तो तब भी दिल को ये थकावट का एहसास रहता है। तीसरी, अगर प्रॉपर इलेक्ट्रोलाइट्स दिल के नहीं मिल रहे, जिसमें मैग्नीशियम पोटाशियम सरे फहरिस्त हैं, वो भी अगर शॉर्ट हैं या वो उसकी प्रॉपर तरसील नहीं है, तो तब भी दिल जो है वो थका थका सा महसूस करता है और पंपिंग जो है वो एक्टिविटी इनेबिलिटी की सूरत में आ जाती है। चौथी वजह ये है कि दिल जो खून पंप करता है, वो खून ही दिल के अंदर नहीं आ रहा, खून ही की कमी है, या वो हार्ट की तरफ उसका रुझान नहीं है, या पीछे से वेन जो है वो ब्लॉक हैं, वो नहीं खून को आगे आने दे रही, तब भी दिल के अंदर जो है वो ब्लड फ्लो कम होगा, तो तब भी ये जो हार्ट जो है वो फटीग या फटीगनेस इसके अंदर महसूस होगी। अब ऐसी सूरत को डील करने के लिए हमारे पास एक ज़बरदस्त रेमेडी कैरेटिकस क्यू की सूरत में मौजूद है। आप इसके 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। ये उस वक्त लेंगे, ये एक हार्ट टॉनिक है, ज़बरदस्त रेमेडी है। जब आपको डिस्पनिया यानी थोड़ा सा काम करने के बाद, ज़ोर लगाने के बाद अगर सांस भूल जाता है, तो तब आप इस रेमेडी को आजमाएं, इंशाल्लाह कभी मायूसी नहीं होगी। दूसरी रेमेडी हमारे पास स्ट्रोफेंथस है, वो भी क्यू की पोटेंसी में आपने लेना है। वो उस वक्त आप लेंगे जब आपका दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा है और साथ इरेगुलर जो है वो मित्राल सेंसेशन है, या वाल आपका जो है वो इरेगुलर, उनकी प्रॉपर मूवमेंट नहीं, उनकी प्रॉपर जो है फंक्शनिंग नहीं, उनके अंदर रिगर्जिटेशन है, तो तब आप जो है स्टोफेंथस को ले सकते हैं। अगर जो है वो दिल के ऊपर चर्बी चढ़ गई है, हार्ट फैटी हो गया है, अडीमा आ रहा है, और जो है वीकनेस इसके साथ है, पल्स स्लो है, तो फिर एडोनस क्यू जो है आप लेंगे, तो इंशाल्लाह इस सूरत हाल से निकल जाएंगे। एक्यूट के अंदर आप इस लेकर आप जो है थोड़ा सा रिलीफ महसूस हो, तो फिर फ़ौरन डॉक्टर के पास जाकर प्रॉपर किसी होम्योपैथ के साथ तशख़ीस करवा के आप कोई एक रेमेडी जो है 2-3 माह के लिए चलाएं, और उसके बाद इंशाल्लाह आपको जो है अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से ये इस सूरत हाल से मुस्तकिल तौर पर निकल आएंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।